हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है मुकेश और मैं आ चुका हूँ एक और नए वीडियो के साथ में। आज हम बात करने वाले हैं हमारे Asus Zenfone Max Pro M1 के अंदर। अगर आपके Asus Zenfone Max Pro M1 के अंदर साउंड की प्रॉब्लम है तो आपको मैं कुछ तरीका बताने वाला हूँ, और रिंगर कैसे चेंज करते हैं अपने घर बैठे हुए, तो वो भी सब कुछ आपको जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से। अगर आपके फ़ोन के अंदर साउंड की प्रॉब्लम है, रिंगर की प्रॉब्लम है, साउंड वॉल्यूम स्लो आ रहा है, तो उसका सलूशन मैं आज आपके सामने लेकर के आ चुका हूँ। तो चलो इस वीडियो में शुरू करते हैं। तो अगर आपके फ़ोन के अंदर एक लेटेस्ट फर्मवेयर नहीं है तो मैं यहाँ पर एंड्रॉयड बीटा 2 में हूँ। तो चलो हम यहाँ पर रिंगर चेंज करके दिखाते हैं, और आपको जो यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है तो वो सारी प्रॉब्लम यहाँ पर ख़त्म होने वाली है आपके Asus Zenfone Max Pro M1 की। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि यहाँ पर सिम ट्रे यहाँ पर निकाल लेनी है अपनी Asus Zenfone Max Pro M1 से। उसके बाद आपको यहाँ पर जो बैक पैनल है उसको ओपन करना पड़ेगा। तो चलिए हम अपने बैक पैनल को ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं, और सबसे बाद में मैं यहाँ पर प्रूफ भी दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखना और सब्सक्राइब कर लेना हमारे चैनल को। तो हम अगर आपके नाखून हैं तो आप आसानी से इसको खोल सकते हैं, क्योंकि अगर आपके नाखून नहीं है तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये इसका बैक पैनल खोल लेने के बाद आपको यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा हमारे Asus Zenfone Max Pro M1 के अंदर। और इसके बाद यहाँ पर 5 स्क्रू लगे हुए हैं, उन सभी स्क्रू को आपको खोल लेना है। उसके बाद आपको जो प्लेट है वो यहाँ पर चेंज कर देनी है। हालांकि इस रिंगर का लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा, तो वहाँ से आप इसको ख़रीद सकते हैं। तो इस वाली यहाँ पर प्लेट को एक बार चेंज कर देना है और वापस से आपको सारे स्क्रू को लगा देना है। उसके बाद आपका काम हो जाएगा। उसके बाद आप जैसे ही यहाँ पर साउंड को प्ले करेंगे तो आपका साउंड एकदम झकास हो जाएगा। और अगर आप एंड्रॉयड 10 बीटा 2 में हैं तो और भी आपको अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा। जो साउंड का वॉल्यूम है वो भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिल जाएगा। तो अभी हम आपको इसका साउंड भी टेस्ट करके दिखाएंगे, इसका साउंड का जो वॉल्यूम है वो किस तरीके का आता है। तो इस तरीके से सारा काम करने के बाद आपको दोबारा से इसके जो बैक पैनल है उसको दोबारा से लगा देना है। तो अब हम इसके साउंड को आपको सुनाते हैं और देखते हैं इसका साउंड का जो वॉल्यूम है वो किस तरीके का आता है, क्योंकि इसका साउंड का वॉल्यूम ही एकदम इंटरेस्टिंग हमें देखने को मिलने वाला है। तो आसानी से आपको अपने Max Pro M1 का इस तरीके से आपको ठीक तरीके से एकदम लगा देना है। उसके बाद हम साउंड यहाँ पर आपको सुनाते हैं इसका साउंड हमें किस तरीके का देखने को मिल रहा है, क्योंकि साउंड ही इसकी सबसे बड़ी क्वालिटी में देखने को मिल जाएगी। और जो नया साउंड है वो आप घर बैठे अपने Max Pro M1 के अंदर डाल सकते हैं। तो इसके बाद आपको सिम ट्रे को डाल देना है, ताकि आपके अगर सॉन्ग्स वगैरह मेमोरी कार्ड में है तो वो सभी आ जाएँ। उसके बाद आपको यहाँ पर आ जाना है तो साउंड के अंदर। तो हम चलो यहाँ पर साउंड प्ले करते हैं। तो जो इसका साउंड है वो यहाँ पर ख़तरनाक हो चुका है, एकदम लाउडली हमें साउंड इसका देखने को मिल रहा है, एकदम क्रिस्टल क्लियर साउंड हमें सुनने को मिल रहा है। तो अगर आप भी इस साउंड को बाय करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप घर बैठे अपने Max Pro M1 का साउंड चेंज कर सकते हैं। तो बस यही वीडियो पसंद तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए। तो हमें मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और थैंक्स फॉर वॉचिंग।